बर्तन बड़ खबर माड़ी आसुची पुणी एक लघुचाप बात्या नहीं बढ़ुची भय नवेम्बर को सावधान सेपटे थमुनी बात्या नलगेर तांडव सामुद्रिक बात्यारे मृत्यु संख्या शताधिक छुईला 5 लाख अधिक परिवार प्रभावित आगक आहरी मृत्यु संख्या बढ़िबा नहीं संभावना एपटे राज्य में पुणी लघुचाप बात्या नहीं बढ़ुची भय प्रबल वर्षा सांगकू थरथर शीतरे थरिब सारा ओडिशा एपटे वर्षा सेपटे शीत एपटे राज्य में लघुचाप पर लघुचाप पुणी बात्या नहीं बढ़ुची भय। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपण देखुचंती नरसिम्हा क्रिएशन स्पेशल ताको नै संपूर्ण डिटेल्स इन्फॉर्मेशन जानिबा ता पूर्वरु वीडियो को लाइक करंतु जदि पाउछंती आपनकर संग साथी मानको वीडियो को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआई वीडियो देखुचंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करहाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तबे फिलीपाइंस रे प्रबल ट्रॉपिकल झड़ नालगरे मृत्यु संख्या शताधिक छुईला फिलीपाइंस मीडिया रिपोर्ट अनुसार जातीय विपर्यय प्रशमन एवं परिचालना परिषद कही भांग झड़े अर्थात नालगे बात्यारे मृत्यु घटी 58 जनक संपर्क में तथ्य प्रकाश पाई बेले आहरी 42 जनक संपर्क में तथ्य खूब शीघ्र प्रकाश करपड़ी तेज झड़े 70 जन आहत होता बेले 67 जन निखोज रही तेणु मृतकों संख्या बढ़िबार आशंका कराଯାଉଛି। तेबे रिपोर्ट अनुसार मेट्रो मानिला समेत 17टी अंचल 31,942 गाँव में 5,75,728 परिवार में 8,12,740 जन लोक प्रभावित होती। यह जो 1.8 नियुत फिलीपाइंस क्षति घटी 258.28 नियुत चाष जमीर क्षति होती। मेमरोपा बिकोल पश्चिम भिसार जाम्बोंगा दक्षिण कोटा बाटो सुल्तान कुदरत सारंगानी जेनेराल सांटोस सिटी आदि अंचल झड़ द्वारा प्रभावित होइछे। कृषि विभाग कहिछि 8,608 कृषक एवं मत्स्यजीवी एथिरे प्रभावित होइछन्ति। सेमानकर चाउल मक्का उच्च मूल्यर फसल एवं मत्स्य चाष इत्यादि अंतर्भुक्त रहिछे। तेबे प्राय 1,13,408 हेक्टर कृषि क्षेत्र प्रभावित होता बेले उत्पादन क्षति 11,761 मेट्रिक टन होइछे। कृषि विभाग कहिछि चाउल मक्का एवं मिश्रित पनीपरिबा मंजी प्रभावित चाषी को बंटन कर मत्स्यजीवी तथा जल संपद द्वारा प्रभावित मत्स्यजीवी को फिंगरलिंग एवं अन्य सहायता जोगाई दिया। एपटे 4 बंगोपसागर आउ एक घूर्णिबलय नवेम्बर 4 तारिख में दक्षिण पूर्व बंगोपसागर उत्तर सुमात्रा निकट में एक घूर्णिबलय सृष्टि होवार संभावना रही है। प्राय से स्थान में 2 ରୁ 3 दिन रहिबो। विषुव रेखार निकट हेतु घनीभूत होबारे विलंब हेबो। उत्तर पश्चिम गति करी 7 तारिख सुधा लघुचाप परिणत हेबो। तेबे केतक मॉडल जनापड़ी यह अधिक घनीभूत हो देशर पूर्व उपकूल को प्रभावित करिबो। तेबे केते घनीभूत हेबो और गतिभूत कौन रहिबो लघुचाप सृष्टि लापर ही ताहा स्पष्ट हेबो बोली पाणीपाग विशेषज्ञ डॉक्टर सुरेंद्रनाथ पशुपालक कहिसंती। तेबे यह परवर्ती मुहूर्त में बात्यार रूप नेबो कि ताहा मध्य लघुचाप होला पर स्पष्ट सूचना मिल परिबो। अन्य पक्षरे आसंता 5 तारिख राज्य में थुरथुर करिबो शीत बढ़िबो। गत 24 घंटे उपकूल अभ्यंतरण ओडिशार किछि स्थान में दिन तापमात्रा स्वाभाविक ठारू कम रही किंतु राति में बढ़ुची शीत किंतु दक्षिण अभ्यंतरण और दक्षिण उपकूल ओडिशा रे रातिर तापमात्रा स्वाभाविक ठारू कम रही। तेबे आसंता 4 ରୁ 5 दिन पर्यंत राज्य में तापमात्रा एभली जारी रहिबो किंतु सर्वोच्च और सर्वनिम्न तापमात्रा रे विशेष परिवर्तन हेबो नाही। तेबे आसंता काली राजधानी भुवनेश्वर और यार आखपाख अंचल में सकाळ पाग कुहुड़िया रहिबो। दिन में सर्वोच्च तापमात्रा 31 डिग्री और सर्वनिम्न तापमात्रा 19 डिग्री मध्य रहिबो बोली आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु कहुଯାଇଛି।